गुड मॉर्निंग गाइस। हम लोग आज बात करेंगे कफ खांसी। इसका पहले परिचय मतलब डेफिनेशन सुन लेते हैं। हिंदी में इस वजह से रखा है क्योंकि देखो बहुत सारे लोग हैं जो बेसिक समझेंगे चीज़ों को, ठीक है। अब जो है इंग्लिश पढ़े हुए कोई दिक्कत नहीं, उन्हें तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए क्योंकि कुछ टर्म यूज करूंगा इंग्लिश के भी, जिससे आसानी रहेगी आपको। तो श्वसन तंत्र मतलब रिस्पायरेशन के रोगों से मतलब अधिक पाया जाने वाला ये लक्षण है, ठीक है। ये खांसी जो सांस लेने में दिक्कत, हमें इरिटेशन होने लगती है, उसमें कई रोग होने की आशंका हो जाती है क्योंकि खांसी होना मतलब बीमारी को दावत देना सा होता है अगर काफी दिन तक इसका इलाज न किया जाए। ये आपने आप में कई रोग नहीं है, ठीक है। इससे बहुत सारे रोग हो सकते हैं, एक रोग नहीं है ये। और इसे रीजन देखें हैं कारण, तो गले में वायरल इन्फेक्शन हो जाना और मौसम में बदलाव होना, सर्दी होना, क्षय रोग होना, ठीक है। दमा मतलब स्नोफिलिया कह सकते हो इसे, जिसमें मतलब हम लोगों को इरिटेशन होती है, जो हम लोग कोई फॉरेन पार्ट का इनहेल कर लेते हैं उससे प्रॉब्लम होने लगती है। निमोनिया हो गया जो लंग इन्फेक्शन मतलब फेफड़े का इन्फेक्शन होता है। और ये दो टाइप के होते हैं, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी मतलब ये बलगम आता नहीं है, सीधी सी बात है। और छाती गले बहुत सिर में बहुत दर्द करता है लेकिन, ठीक है। और बलगम वाली खांसी में हम लोगों का बलगम बाहर आता है। और ब्रोंकाइटिस मतलब हम लोगों की जो ब्रोंकाई होती है, ब्रोंकाइटिस के साथ एल्वेलाई अटैच होती हैं, उसमें हमारी सूजन आती है ब्रोंकाई में, म्यूकस सिक्रेट होने लगता है काफ़ी ज़्यादा, तो हम लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो जाती है वहीं पे। और छाती में दर्द होने लगता है, सिर भारी भारी सा लगता है। देखो इसकी रोकथाम ऐसे हो सकती है कि तुम पहली बात सबसे बड़ी चीज़ कि पहले रोकथाम करो बाकी चीज़ों से, कि धूल से दूर रहो ऐसी जगह से जहाँ पे तुम्हें एलर्जी है। वो चीज़ ही ना खाओ, जैसे किसी किसी को दही पे एलर्जी होती है तो उसे खांसी आने का आशंका है तो ना खाओ। लॉजेंसेस ले सकते हो, मतलब लॉजेंसेस में स्ट्रेप्सिल आ गया, जो देखते हो आप लोग, गोली आती है स्ट्रेप्सिल। हाँ। और मेंथॉल्स आ गई, विक्स आ गया, टस्क्यू आ गया, ठीक है। और हल्का गर्म पानी पी सकते हो। और कमरे में भाई आराम करो बढ़िया। और धूमपान से बचे रहो, सबसे बड़ी सिगरेट विगरेट ना फूको। और नमक के पानी या डिस्पेंसरी गोली को गर्म पानी में डालकर गरारे कर सकते हो, ठीक है। नमक का पानी अलग मतलब पी सकते हो, गरारे कर सकते हो उससे भी। और डिस्पेंसरी गोली डाल के गरारे कर सकते हो। और पौष्टिक आहार दाल वाल खाएं। और बेसिक दवाइयाँ बता देता हूँ, डॉक्टर से पूछ के ही लेना, ठीक है। मैं केवल जानकारी के लिए बता रहा हूँ। तो इसमें टैबलेट जो होती है थस्क्यू नाम से आती है टैबलेट, और टैबलेट टसिन DMR, और सिरप डाबर हनीटस, मतलब हनीटस आती है, डाबर की कोई भी ब्रांडिंग नहीं चल रही है कोई, ठीक है। उसकी डोज देखा जाए तो एडल्ट में हम लोग सुबह शाम एक ढक्कन मतलब 5-5 ml ले सकते हो। वैसे तो ले सकते हो, एडल्ट ले सकते हैं ज़्यादा। और बच्चों में देखा जाए तो 5 साल से नीचे बच्चे हैं, ठीक है, महीने के नहीं जोड़ रहा हूँ, 5 साल से, ठीक है। जो 5 साल से नीचे बच्चे हैं तो उन्हें हम लोग आधा चम्मच देंगे, ठीक है, आधा चम्मच। और जो महीने बच्चे आते हैं, महीने हो गए, दिन के हो गए, तो उसमें हम लोग देंगे 3 बूंद केवल उसे सुबह शाम, ठीक है, 3-3 बूंद देंगे। और परहेज बहुत करना पड़ेगा, ठीक है। तो बाय बाय गाइस, इतना ही आज का।